एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब लड़डेच का रहता था। वह बहुत मेहनती और ईमानदार था। वह हमेशा अपने पिता की मदद करता था जो एक किसान थे। एक दिन लड़डेके की माँ को कैंसर हो गया। लड़डेका बहुत दुखी था। वह अपनी माँ का इलाज करवाना चाहता था, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। लड़के ने बहुत सोचा। आखिरकार उसे एक विचार आया। उसने तरबूज से एक सुंदर फूल बनाने का फैसला किया और अपनी मेहनत और टैलेंट से गजब का फूल बनाने लग जाता है। लड़का माँ के लिए अपनी जी जान लगा देता है। आज इसकी कलाकारी दिखाने का वक्त आ गया था, ताकि फूल के अच्छे पैसे मिल सके और माँ की जान बच पाए। तो दोस्तों, क्या ये लड़का अपनी माँ को बचा पाएगा? तो वो देखने से पहले माँ के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो लड़डेके ने तरबूज का फूल बेचकर अपनी माँ का इलाज करवाया। माँ एकदम ठीक हो गई।